बंद है, सांस नहीं ले पा रही। अच्छा, नाक अगर बंद है तो उसको ओपन करने के लिए एक अभ्यास है, ठीक है? वो अभ्यास करेंगे। इस प्रकार से देखिए, नाक को अंगूठे से बंद करना है, ऐसे दोनों नासिका को बंद करेंगे और मुंह से सांस अंदर खींचेंगे पहले, फुलाना है, ठीक है? नाक की यहां से इसको भी फुलाएंगे, नाक को भी, और गालों को फुलाकर गर्दन को नीचे झुकाएंगे जालंधर बंद में, ऐसे। फिर नाक से बाहर छोड़ देंगे। सांस नहीं है। हाँ, देखिए इस प्रकार लेना है सांस मुंह से,